हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पापाजी टेक्नो में। मैं राहुल दोस्तों, आज आपके लिए ओप्पो Reno 12 5G फ़ोन में एक बढ़िया टॉपिक वीडियो लेके आए हैं। तो सिंपली आज के टॉपिक में बात करेंगे हम अपने फ़ोन के साउंड के ऊपर जो हमें प्रॉब्लम करता है। जैसे कि दोस्तों हमारा रिंगटोन का साउंड हो गया, वह साउंड हमें आ नहीं रहा है या कम आ रहा है, तो उस प्रॉब्लम को आप कैसे सॉर्ट आउट करेंगे, तो आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो वीडियो बने रहिएगा और आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। उम्मीद है आप हमें बिल्कुल सपोर्ट करेंगे। तो चलते हैं टॉपिक की ओर, सेटिंग ओपन करेंगे। देन दोस्तों यहाँ फर्स्ट ऑफ ऑल आपको जाना है साउंड एंड वाइब्रेशन वाले ऑप्शन पे, इसे टैप कर देंगे। देन टैप करने के बाद देख पा रहे हैं आपको यहाँ से वॉल्यूम जो होता है वह स्टेप बाय स्टेप पूरा फुल कर देना है। देन उसके बाद आपको यह सेटिंग करने के बाद फिर से आपको साउंड नहीं आ पा रहा है तो आप अपने फ़ोन को स्विच ऑन एंड स्विच ऑफ करके भी देख सकते हैं। उसके बाद यह साउंड आपको आ जाएगा, या फिर अपने फ़ोन को रिबूट मार दीजिए। इस प्रकार से आप अपने फ़ोन में साउंड की कोई भी प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट कर सकते हैं। यह प्रॉब्लम कुछ बड़ी नहीं रहती, कुछ परेशानी की वजह से आ जाती है। तो सिंपली इसी प्रकार से आप अपने फ़ोन में यह कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।